अल्लाह ने बहुत से नबियों को जमीन पर भेजा और हर नबी के आने का मकसद सिर्फ एक ही था, वो था लोगों को हिदायत देना और इस्लाम फैलाना। अल्लाह ने 1 लाख से भी ज्यादा नबियों को भेजा और उन्हें कोई न कोई कमाल या खूबी दिया, जैसे कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम मरे हुए इंसान को जिंदा कर देते थे और अंधे के आंख पर हाथ फेर देते तो उसे बीनाई मिल जाती थी। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम अगर पत्थर पर लाठी मार देते तो पत्थर से पानी निकल आता था और अगर आसा को जमीन पर फेंक देते तो वो सांप बन जाता था। ऐसे ही हर नबियों को कोई ना कोई खूबी मिली, लेकिन बात आई जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजने की तो अल्लाह ने हर नबियों के सारे खूबियों को सिर्फ उन्हें अकेले देकर भेजा और हर नबियों का सरदार बनाकर भेजा। ये शान है